चलाने का टाइम पहले होता है एक इरिटेटिंग साउंड, बहुत ज़ोर से आवाज़ आता है, खड़क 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 टाइप का आवाज़ आता है। अब आवाज़ मतलब ये नहीं कि चेन पॉकेट ख़त्म हो गया ना, काफ़ी है समझने के लिए कि आपका चेन का लाइफ ख़त्म हो रहा है या ख़त्म हो चुका है। दोस्तों आप लोग कोशिश कीजिए बाइक को खुद से क्लीन करने के लिए, क्योंकि क्लीनिंग विथ इंस्पेक्शन ज़रूरी है। सिर्फ क्लीन मतलब ये नहीं साफ़ सफाई करके आप निकल गए। जब भी आप क्लीन कर रहे हैं, बाइक लेने के बाद मैक्सिमम लोग, ठीक है, एक प्रॉब्लम से बहुत परेशान हो जाते हैं, जो काफ़ी लोग फेस भी किए हैं। बहुत लोग ये चीज़ फेस करने के बाद इसको इग्नोर कर देते हैं, लेकिन ये एक प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम है बाइक चेन से इरिटेटिंग साउंड आना। साउंड किस टाइप का? कैट कैट किट किट कंटिन्यू एक इरिटेटिंग साउंड आना, जिसके लिए आपका राइडिंग एक्सपीरियंस ख़राब हो जाता है, आपका माइलेज ड्रॉप हो जाता है, और भी गाड़ी में जो ओवरऑल एक एक्सपीरियंस है या एफिशिएंसी बोल सकते हैं, टोटली ड्रॉप कर जाता है। ठीक है, और ये एक ऐसा आवाज़ है जो सब लोग सोचते हैं कि आ कहाँ रहा से ठीक से समझ में नहीं आता है, और सॉल्यूशन ढूंढते ढूंढते बाकी चीज़ को भी ख़राब कर देते हैं। तो जो लोग को पता है ये चीज़, तो उन लोग के लिए तो ज़्यादा प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं कि राइड तो करते हैं लेकिन बाइक के साथ मतलब मोटरसाइकिल के साथ उतना अटैच्ड नहीं है। ठीक है, तो ये अटैचमेंट नहीं होने के कारण ये जो प्रॉब्लम है ठीक से वो लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं, लेकिन सफ़र करते हैं इस प्रॉब्लम से। तो बाइक का चेन से ये पॉकेट से साउंड आना का मतलब ये नहीं कि आपका चेन पॉकेट का सेट ख़राब हो चुका है। ठीक है, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया है, उसमें ऑलमोस्ट टोटल मैंने 7 रीज़न बताए हैं उसमें कि क्या क्या रीज़न से इस टाइप का आवाज़ आते रहता है। उसको आप ठीक कर सकते हैं विदाउट रिप्लेसमेंट ऑफ चेन पॉकेट। ठीक है, क्या क्या प्रॉब्लम से वो रिलेटेड है मैं वहाँ पे डिस्कस कर चुका हूँ। लेकिन आज का जो वीडियो है वो है कैसे आपको समझ में आएगा कि आपका जो चेन है उसका लाइफ ख़त्म हो चुका है और कब आपको चेंज करना चाहिए, देख के आपको समझना है। ठीक है, और राइडिंग एक्सपीरियंस से भी आपको समझ में आएगा। तो इस चीज़ को और भी डिटेल्स में मैं एक्सप्लेन करता हूँ। वीडियो का लास्ट तक आप बने रहिए दोस्तों, अच्छा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा और आपको काफ़ी ये हेल्पफुल भी लगेगा। तो बाइक का जो चेन है उसका लाइफ के बारे में बता दूं, ये टोटली भाई डिपेंड करता है आपका राइडिंग एक्सपीरियंस के ऊपर। ठीक है, आप कैसे बाइक को हैंडल कर रहे हैं, कैसे मेंटेन कर रहे हैं। ठीक है, मशीन है, मशीन का अपना एक औकात है, उस औकात पे उसको मेंटेन करना चाहिए। ठीक है, उसके बाहर में अगर आप जाएंगे तो मशीन रोने लगेगी। ये चीज़ हमेशा आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो हर एक पार्ट को अगर आप ठीक से मेंटेन नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली उसका लाइफ पहले तो ख़त्म होने ही वाला है। जनरली 20 to 25,000 किलोमीटर तक आप चलाने के बाद आप चेन पॉकेट को चेंज कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन द कंडीशन। ठीक है, क्या कंडीशन में अभी है। बहुत लोग का ऐसा भी है कि 5,000, 7,000 या 10,000 किलोमीटर में आपका जो चेन पॉकेट का जो कंडीशन है लाइफ ख़त्म। ठीक, तो ये बहुत सारे रीजंस के लिए होता है। बैड हैंडलिंग, बैड अलाइनमेंट ऑफ द रियर व्हील, ठीक से टेंशन ना मेंटेन करना, ऐसे तरह तरह का रीजंस है जो मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ। अब लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप देख सकते हैं। दोस्तों आप लोग कोशिश कीजिए बाइक को खुद से क्लीन करने के लिए, क्योंकि क्लीनिंग विथ इंस्पेक्शन ज़रूरी है। सिर्फ क्लीन मतलब ये नहीं साफ़ सफाई करके आप निकल गए। जब भी आप क्लीन कर रहे हैं तब आप बाकी जो भी पार्ट्स हैं गाड़ी में लगा हुआ, चेन पॉकेट लेके हर चीज़ जितने भी पार्ट्स है सब पे आप नज़र रखिए। इससे क्या होगा, आपका उसका लाइफ का या हैंडलिंग का आपको एहसास होगा, आपको समझ में आएगा कि आपसे बाइक ठीक से चल रही है नहीं चल रही है। ठीक है, एक आइडिया आपको बन जाएगा। तो यहाँ पे जैसे मैं एक चीज़ बता दूँ, जिक्सर में अभी फ़िलहाल कुछ दिनों से मैं नहीं चला रहा हूँ। कुछ दिन तो मैं नहीं बोलूँगा, बहुत दिनों से, क्योंकि अभी हाल ही में नेक्सॉन मैंने परचेज़ किया है। ठीक है, तो इसका भी ब्रेकिंग पीरियड रहता है। फर्स्ट सर्विसिंग के पहले उतना किलोमीटर मैं सोच रहा हूँ कि मैं कवर कर लूँ, क्योंकि नहीं तो इंजन ऑयल, क्योंकि इसका इंजन ऑयल भी चेंज करना है, इसीलिए अभी जिक्सर को उतना मैं चला नहीं पा रहा हूँ। और आप लोगों को पता है एक्सेस 125 में मैंने ख़रीदा है, तो उसको भी चलाना है, इसीलिए इसके साथ अभी उतना अटैच नहीं हो पा रहा हूँ, मतलब इसको अभी उतना चला नहीं रहा हूँ। ठीक है, तो इसका हाल ही में चेन पॉकेट का सेट गया है। ठीक है, कैसे समझ में आया मैं आपको बताता हूँ। चलाने का टाइम पहले होता है एक इरिटेटिंग साउंड, बहुत ज़ोर से आवाज़ आता है, खड़क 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 टाइप का आवाज़ आता है। अब आवाज़ मतलब ये नहीं कि चेन पॉकेट ख़त्म हो गया। ठीक है, बाकी चीज़ों को मैंने देख लिया है, गाड़ी में अलाइनमेंट जो भी है, चेन का टेंशन जो भी है, सब कुछ ठीक था, लेकिन उसके बाद इसका एक लाइफ रहता है वो ख़त्म हो चुका है। अब देखिए आपको समझ में कैसा आएगा। ये जो चेन का जो लिंक्स है, ठीक है, अब देख रहे हैं यहाँ पे, ओके, ये जो लिंक्स आप देख रहे हैं, इसको जब बैक साइड में आप खींचेंगे तो देखिए यहाँ पे एक प्ले आ रहा है। ठीक है, ये देखिए, ये प्ले आप देख पा रहे हैं। और भी बढ़िया से दिखाता हूँ, ये देखिए, इसको जब मैं खींच रहा हूँ तो पीछे का देखिए लाइट नज़र आ रहा है। ठीक है, ये नहीं होना चाहिए।
ठीक है। ये खींचने से इतना प्ले नहीं होना चाहिए, इनफैक्ट इसमें प्ले होना ही नहीं चाहिए। जैसे जैसे इसका प्ले बढ़ रहा है मतलब चेन का लाइफ ख़त्म हो रहा है, ठीक है। तो इतना काफ़ी है समझने के लिए कि आपका चेन का लाइफ ख़त्म हो रहा है या ख़त्म हो चुका है। जो स्पॉकेट के दांत है आप यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा शार्प भी हो चुका है, तो इससे भी आपको समझ में आ जाएगा कि इसका लाइफ ख़त्म हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ी जो मेन बात है, इसका जो टेंशन जो है, आप कभी भी इसको ठीक से मेंटेन नहीं कर पाएंगे जब ये चेन टोटली ख़त्म हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि जब भी आप इसको टेंशन ठीक करने जाएंगे, आप देखिएगा कहीं पे बहुत ज़्यादा टाइट हो गया, कहीं पे बहुत ज़्यादा लूज़ हो रहा है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा सिम्टम है। वैसे फ्रंट स्पॉकेट का ओवल हो जाना भी एक, इसके लिए भी ये चीज़ होता है, लेकिन ये भी इसका एक सिम्टम है कि कहीं पे बहुत ज़्यादा टाइट होना, कहीं पे बहुत ज़्यादा लूज़ होना। तो इसका टेंशन आप कभी भी सही से मेंटेन नहीं कर पाएंगे। एक ऑन एन एवरेज मिडिल पोजीशन में, दोनों के बीच में आपको एडजस्ट करके चलाना पड़ेगा। तो सबसे बड़ा मेन बात यह है, चेन को ऐसे पकड़ के पुल कीजिएगा बैक साइड में। मैं फिर से दिखा रहा हूँ आपको, बैक साइड में पुल कीजिएगा। ये जो प्ले देख रहे हैं, ये प्ले नहीं होना चाहिए। मेरा तो प्ले इतना है कि बैक साइड का जो सीनरी है वो भी दिखाई दे रहा है, ठीक है। जो गैप है, जो लाइट है, वो उधर से पास हो रहा है, तो ये नहीं होना चाहिए। इसका चलते और क्या होगा आप देखेंगे, देखिए अभी ये जो घूम रहा है, ठीक है, एक सर्टेन पॉइंट आएगा। एक मिनट, ये देखिए ठीक से नहीं बैठ रहा है, ठीक है। ये देखिए, अब देख सकते हैं बैक साइड से लाइट पास हो रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये चेन गया है। तो इसका मतलब क्या है, इमीडिएट आपको चेन स्पॉकेट चेंज करना चाहिए। जी नहीं, इमीडिएट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ऐसा जब आपको नज़र आ रहा है तो आपको इमीडिएटली चेंज करना है। क्या क्या पॉइंट आपको कंसीडर करना चाहिए रिप्लेसमेंट के लिए, मैं आपको बता दूं। अगर आपके पास स्पेयर पार्ट अभी नहीं है, दुकान में नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, चेन का जो लेंथ है उसको आप लिंक को काट के चेन का लेंथ को छोटा कर सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्ले ख़त्म हो गया। ये एक टेम्पोररी सोल्यूशन है, ये 100% सोल्यूशन नहीं है। मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूँ। मतलब जब तक आपको स्पेयर पार्ट नहीं मिल जाता आप ऐसे चला सकते हैं, लेकिन डोंट गो फॉर ए लॉन्ग राइड। लॉन्ग राइड के लिए कोई प्लानिंग भी मत कीजिए, लोकल में घूमिए, क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है। चेन टूट के निकल भी सकता है। इस कंडीशन में ऐसा हुआ भी है, ठीक है। तो एक तो ये कंडीशन। दूसरा हो गया, अगर आपके पास बजट अभी नहीं है फ़िलहाल, मतलब इस महीने में ज़्यादा बहुत खर्चा हो गया, क्योंकि चेन स्पॉकेट में टोटल का जो सेट का जो प्राइस रहता है जनरली 1500 से लेके 2000 इस बीच में वेरी करते रहता है, ठीक है। हर एक मॉडल का अलग अलग रहता है बाइक का। ऑन एन एवरेज में बता रहा हूँ। अगर आपके पास अभी बजट नहीं है तो आप ऐसा चेन लिंक को, तो आप ऐसे चेन लिंक्स को छोटा करके, मतलब काट के, आप उसको फिर से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कुछ दिनों के लिए या मैक्सिमम 1-2 महीना या 3 महीने के लिए, ठीक है। अब थर्ड पॉइंट में आते हैं कि अगर आप डिसाइड कर चुके हैं कि हाँ अब मुझे चेन को चेंज करना है, तो कभी भी सिर्फ चेन को या स्पॉकेट को नहीं चेंज कीजिए, ठीक है। पूरा सेट को चेंज कीजिए, मतलब फ्रंट स्पॉकेट, रियर स्पॉकेट और चेन, पूरा सेट मिलता है, पूरा सेट को एक बार में चेंज कीजिए। ये मत समझिए चेन मेरा गया है तो चेन ही चेंज करना है, क्योंकि जब भी बाइक रन होता है तो ये तीनों चीज़, फ्रंट स्पॉकेट, रियर स्पॉकेट और चेन, अपना एक पैटर्न बना लेती है, घिस के आपस में एक ठीक ठाक से एक, मतलब जैसे बोलते हैं ना कि पजल लॉक जिस टाइप का कहते हैं, उस टाइप का ये अपने आप में एक लॉक टाइप का बना लेती है, एक पैटर्न बना लेती है, ठीक है। तो कभी भी कोई भी चीज़ को सिंगल आप चेंज मत कीजिए। अब बात करते हैं, जनरली फ्रंट स्पॉकेट जल्दी घिसता है रियर स्पॉकेट से, तो जब आप पूरा सेट को चेंज कर रहे हैं तो फ्रंट स्पॉकेट को मत फेंकिए, उसको रख दीजिए फॉर इमरजेंसी पर्पस, क्योंकि मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ फ्रंट स्पॉकेट जल्दी घिसता है। तो इन फ्यूचर अगर फ्रंट स्पॉकेट ख़राब हो जाता है आपका पहले, पूरा सेट ख़त्म होने के पहले, तो आप पहले वाला जो स्पॉकेट आप निकाले थे उसको आप कंसिडर कर सकते हैं। सेम वही रीज़न से, अगर आपको स्पेयर पार्ट नहीं मिल रहा है या अगर आप प्रेजेंटली चेंज अगर नहीं करना चाहते हैं तो। दोस्तों मेहनत लगता है ये सब वीडियो बनाने के लिए, जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ आपके लिए प्रोवाइड कर रहा हूँ, ताकि इन फ्यूचर आपको कोई प्रॉब्लम में आपको पढ़ना ना पड़े, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑसम टेक राइडर एंड कीप वॉचिंग ऑसम टेक राइडर।